नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसा हो? अच्छा होंगे, मस्त होंगे, सुस्त होंगे। दोस्तों चलिए, आज आ गए हम एक नया ट्रिक वीडियो लेके। तो दोस्तों आज जो ये वीडियो में जो बात करने वाला हूँ दोस्तों, जो घरुआ उपाय से कैसे खांसी को ठीक करें। जो बहुत दिन से खांसी चल रहा है दोस्तों आप लोगों को, तो खांसी कैसे ठीक कर सके। कफ बलगम नहीं आ रहा है तो आपकी बलगम छाट जाएंगे, आपकी बलगम निकल जाएंगे। दोस्तों चलिए, हम आज आप लोगों को जो चीज़ शेयर करने वाले हैं दोस्तों, इसी को अच्छी से ध्यान दीजिए और हमारा वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिए, तब आप लोगों को सही जानकारी मिल पाएंगे। दोस्तों चलिए, जो चीज़ लेना है वो है जो बिही के पत्ती, जैसा मेरे हाथ में देख पा रहे दोस्तों। ऐसा ये बिही कि कोई भी जगह जाम कहते, कोई बिही कहते दोस्तों। आपको क्षेत्र में इसको क्या क्या नाम से जाना जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसी से आप लोगों को घरुआ इलाज बताऊंगा दोस्तों। चलिए, आप मेरे वीडियो में बने रहे दोस्तों। ऐसा जामुन की जो पत्ते होते, बड़े बड़े पत्ते होते, ऐसा 3 पत्ती लेना है दोस्तों। अच्छी साफ देख करके ऐसा 3 पत्ती लेना है दोस्तों। तीनों पत्ती अच्छी साफ होना चाहिए। साफ करके इसको दोस्तों ऐसा टुकड़ा कर लीजिए। जो इसी के बीच की जो हिस्सा होते दोस्तों, इसको फेंक दीजिए दोस्तों। फेंक के ऐसा टुकड़ा कर लीजिए। करने के बाद दोस्तों, इसी से आपकी घरुआ दवाई बन के तैयार हो जाएंगे दोस्तों। देखिए, ये क्या करना है, इसकी डंठी को ऐसा निकाल देना है दोस्तों और पत्ती को छोटा छोटा टुकड़ों कर लेना है। करके इसको अच्छी से साफ करना है दोस्तों। इसको साफ करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, एक कटोरी में पानी लेना है दोस्तों। देखिए, एक कटोरी में पानी लिए है, इसमें ये डाल दिए। डालने के बाद इसको अच्छी से धो लेना है दोस्तों। अच्छी से धोने के बाद इसमें क्या क्या चीज़ ऐड करना है वो भी बताऊंगा दोस्तों। चलिए, ये पत्ती हम धो लिए। धोने के बाद इसको क्या करना है दोस्तों, एक छोटा इतना सा अदरक लेना है दोस्तों। देखिए, मेरे हाथ में देख पा रहे हैं दोस्तों, इतना सा अदरक लेना है। लेके इसको भी अच्छी से धोना है दोस्तों। धोने के बाद दोस्तों, इसको धोने के बाद इसको छिलका निकाल देना है। निकालने के बाद इसको एक एक कटोरी गैस में 1 गिलास पानी में इसी को चूरने धर देना है दोस्तों। चूरने के बाद जैसे चूर जाएंगे तो आपको और एक सामग्री लेना है दोस्तों, जो काला मिर्च। देखिए दोस्तों, मेरे हाथ में ये देख पा रहे, ये काला मिर्च है। ये काला मिर्च 2-4 काला मिर्च लेना है दोस्तों। इसमें लेने के बाद इसको अच्छे से पाउडर बनाना है। बना के दोस्तों, इसको क्या करना है, ये गर्म पानी में छोड़ देना। एक खुलते खुलते 1 गिलास पानी खुलते खुलते आपको 1 कप बचेंगे। तो दोस्तों, आपके घर में शहद है तो आप इसको शहद से भी ले सकते हैं। और आपके घर में शहद नहीं है, गुड़ है, तो 1 डगला गुड़
उसके अंदर ऐड कर देना। करने के बाद दोस्तों इसकी काढ़ा बन के तैयार हो जाएंगे। ये काढ़ा जैसा बन के तैयार हो जाएंगे दोस्तों, आप इसी के काढ़ा को उष्ण गर्म पानी में, इसी के काढ़ा को उष्ण पानी गरम देते रहते आप इसको घूंट घूंट पीते रहना दोस्तों। तो ये है जामुन की पत्ते की बिही के पत्ते। आपके क्षेत्रों में इसको क्या नाम से जानते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसी ट्रिक को देखिए दोस्तों, बिही के पत्ते बहुत सी काम में भी आते हैं। जैसा दोस्तों आपकी नाक में दर्द भी हो रहा है तो भी आप बिही के पत्ते को काढ़ा बना सकते। सिर्फ ऐसा कोमल पत्ती लेना है दोस्तों, देखिए ऐसा कोमल पत्ती लेना है। 4-5 पत्ती लेने के बाद आप उसको काढ़ा टाइप की बना लीजिए। उसमें हल्का सा नमक डाल दीजिए। डालने के बाद आप इसको काढ़ा बना लीजिए। दांत की दर्द में भी ये बिही के पत्ती बहुत कारगर है दोस्तों। जैसा आपको खांसी में भी काम आते हैं, ये बलगम निकलने में बहुत कारगर है दोस्तों, वैसे दांत की दर्द में भी ये बहुत कारगर काम करते दोस्तों। बिही के पत्ते बहुत से काम में आते दोस्तों। आप लोग इसकी, आपको घर में ही ये दवाई बन के तैयार हो जाएंगे। आपको मार्केट से कोई कफ सिरप खरीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी दोस्तों। आप घर में थोड़ी सी मेहनत करके इसको बना लेंगे तो आप आगे चल के आपको सर्दी खांसी सब ठीक होने का, सर्दी जुकाम खांसी सब ठीक हो जाते दोस्तों। इसी की पहले ज़माना में हमारा जो दादा दादी जो रहते थे, इन लोग इसी का प्रयोग ज़्यादा करते थे। इन लोग उतना दवाई की प्रयोग नहीं करते थे। आज आयुर्वेद के आदमी भूलते जा रहे हैं। क्या है, आजकल आदमी इंग्लिश दवाई को ज़्यादा इस्तेमाल करते जा रहा है, आयुर्वेद को आदमी भूलते जा रहे हैं। देखे नहीं, कोरोना के टाइम कोई इंग्लिश दवाई काम नहीं किए दोस्तों। उसी टाइम सब आयुर्वेद जड़ी बूटी काम आए थे। किंतु आज की आदमी सब कुछ भूलते जा रहा है। इसी के कारण आदमी आजकल बीमार ज़्यादा होते हैं। पहले के ज़माना में आदमी इतना बीमार नहीं होते थे, क्योंकि उन लोग आयुर्वेद की इतना इस्तेमाल करते थे। जो जंगली जड़ी बूटी से उन लोग हर चीज़ को भगाते थे। आज आदमी उसी का काम नहीं करते। आज आदमी बाज़ार गए, मार्केट गए, डॉक्टर को पास गए, डॉक्टर ने इंग्लिश दवाई लिख दिए, वो खाते खाते आदमी को क्या है, जैसा आज सर्दी खांसी हो गए, तो इसी को इस्तेमाल करने से आपकी सर्दी खांसी रुकेगी नहीं, कफ सूखेगी नहीं। और जैसा इंग्लिश दवाई करते हैं दोस्तों, तो उसमें क्या कफ सुखा देते, सूखने के बाद वो बैठ जाते आपको फेफड़ा में बैठ जाते। वो कुछ दिन बाद, महीना 2 महीना 3 महीना 4 महीने के बाद फिर से वो कफ उमक जाते, फिर खांसी चलने लगते, फिर आप डॉक्टर के पास जाते दोस्तों। जाने से क्या है, डॉक्टर को पैसा बनता है, और इंग्लिश दवाई चलाते हैं। और आप घरुआ इलाज से कुछ ऐसा चीज़ बना लेंगे जो आप बिही के पत्ती से जैसा बनाते हैं बना लीजिए, तो आपकी सेहत में, आपको तबीयत में सुधार आना चालू हो जाएंगे। ये कभी आपको नुकसान नहीं करेंगे दोस्तों। ये आपको जड़ से मिटाने का काम करते हैं। आप चाहे तो आप नेट में इसको सर्च करके देख लीजिए, जो इस बिही के पत्ते के कितना कारगर उपाय हैं। ये पत्ते इतना काम किए हैं जो आप लोग इंग्लिश दवाई खाना भूल जाएंगे दोस्तों। ये बिही के पत्ते हम जो तरीका बताएं दोस्तों, उसी तरीक़ा से इसको बनाना है। बना के इस्तेमाल करिए, और
देखिए दोस्तों किस किस को इसकी लाभ मिला है, तो कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। चलिए दोस्तों, और वीडियो को ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे, हम यहाँ तक आप लोगों को जानकारी दे पाए। आप लोगों को हमारा वीडियो से जानकारी कितना मिल पाए कमेंट करके बताना दोस्तों। शेयर करना, सब्सक्राइबर जरूर कर लेना दोस्तों, बेल आइकन को दबा लेना। तो हम जो नया नया वीडियो लाएंगे आपको सामने आयुर्वेदिक जड़ी बूटी की, तो उसी का जानकारी आप लोगों को अच्छी से मिल पाएंगे दोस्तों। नमस्कार दोस्तों।